नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमिंदर चौधरी और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल होम एंटरप्राइजेज। तो दोस्तों, हमारे न्यू पोल्ट्री फार्म का आज 11वां दिन है। तो 11वें दिन पे आज जो काम हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं, इधर प्लास्टर कर दिया गया है, यहाँ से लेके वहाँ तक। उधर थोड़ा सा बचा हुआ है और इधर की थोड़ी सी ईंटें लगाई गई हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से हमने प्लास्टर किया है। उधर की साइड में कमरा बनाया जा रहा है और ये इधर इसका काम चल रहा है, क्योंकि फार्म पर लेबर रूम भी होना चाहिए, इसलिए लेबर का रूम बन रहा है उधर, जो हमने आपको दिखाया। ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ तक प्लास्टर हो चुका है। और तो दोस्तों, बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। जो लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे बहुत अच्छी वीडियो आने वाली है। पूरा जो फॉर्म जब बनकर तैयार हो जाएगा तो इसका पूरा मेंटेनेंस, कितना इसका खर्च, इन्वेस्टमेंट कितना हुआ है, मेंटेनेंस क्या क्या है, सारी जानकारी मैं देने वाला हूँ। और इसकी आगे की वीडियो भी डालते रहेंगे बच्चे वाइज, जिस तरह से बच्चा पाला जाता है, कैसे मेडिसिन से लेके और आपकी बॉडी वेट बढ़ाने तक की सारी वीडियो इसमें डाली जाएंगी। तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।